ये लड़का इन दोनों आदमी को चिकन कढ़ाई देता है तो ये आदमी चिकन को इसके पीछे बंधे प्लास्टिक डिब्बे में भरकर कुछ इस तरह छुपा देता है। और अब ये आदमी लड़के से बोलता है कि खाली कढ़ाई हमें क्यों दे रहे हो, इसमें का चिकन कहाँ है। तो ये लड़का बोलता है मैं तो चिकन भरकर ही कढ़ाई लाया था। तो ये आदमी बोलता है तो क्या हम लोग झूठ बोल रहे हैं, चुपचाप दूसरी कढ़ाई लेके आओ। अब ये लड़का रसोइया के पास जाता है और बोलता कि तुमने मुझे खाली कढ़ाई क्यों दी थी। तो ये रसोइया बोलता है कि मैंने तो भरी हुई कढ़ाई दी थी, तो फिर कढ़ाई का चिकन कहाँ गया। तो रसोइया बोलता है चलो सीसीटीवी कैमरा चेक करते हैं। तो इनको सब समझ आ जाता है आखिर चिकन चोर कौन है। तो क्या ये लोग आज चिकन चोर को पकड़ पाएंगे। पर वो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। लास्ट में ये दोनों ढाबा वाले लोग पहले इसके पीछे छुपे हुए चिकन को निकालकर इन दोनों की खूब पिटाई करते हैं।